my YouTube family. I hope you all are doing great. Welcome to another video of my channel. As you know from the title that in this video I'm going to share what I eat for a dinner in a week, and I'm really excited because I will share some ideas and maybe you like it. So let's jump into the video and start from Monday. Today is Monday night and I'm making chicken pulao. चिकन पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पैन के अंदर ऑयल ऐड किया और ऑयल जब गर्म हो गया देन आई एडेड अनियंस को फ्राई करने के बाद आई एडेड चिकन को मैंने अच्छे से फ्राई किया। जब उसका कलर ब्राउनिश होना शुरू हो गया देन आई एडेड सॉल्ट, गरम मसाला, ग्रीन चिलीज, टोमेटोज़ और पानी ऐड करने के बाद मैंने मीडियम फ्लेम के ऊपर चिकन को पकने के लिए रख दिया एंड इट विल टेक अबाउट 20 मिनट्स टू कुक। साथ ही साथ आई डिसाइडेड टू मेक सैलड। फॉर सैलड आई एम कटिंग द क्यूकम्बर एंड कैरेट्स। और सैलड के अंदर मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर थोड़ा सा विनेगर ऐड हुआ हो। और स्पाइसेस के अंदर आई एम एडिंग दिस ब्लैक पेपर एंड अ पिंच ऑफ सॉल्ट एंड आई लव ऑलिव्स, सो मैंने उसके अंदर ऑलिव्स भी ऐड किया। ऑन द अदर साइड जब मैंने देखा कि चिकन प्रॉपर कुक हो गया तो मैंने उसके अंदर चावल ऐड किए। चावल मैंने पहले ही 30 मिनट्स के लिए सोक करके रखे हुए थे और चावल ऐड करने के बाद विद इन 10 मिनट्स और डिश इज़ रेडी एंड बिलीव मी इट्स सुपर यमी। दिस चिकन पुलाव कम्स टू माई रेस्क्यू मोस्ट often. It's easy and very tasty. I had this chicken pulao with my favorite mango juice. That is a perfect combination for my dinner tonight. Welcome. It's Tuesday night and I'm preparing for my dinner delicious chicken macaronis. चिकन मैक्रोनीस बनाने का नंबर 1 स्टेप ये होता है कि हम मैक्रोनीस को अच्छे से बॉईल कर लें, जिसके लिए मैंने पैन के अंदर पानी ऐड किया, हाफ टेबल स्पून सॉल्ट ऐड किया एंड 1 टेबल स्पून ऑयल ऐड किया और इसको मैंने हाई फ्लेम करके रख दिया। जब पानी अच्छे से बॉईल हो गया देन आई एडेड मैक्रोनीस और ऑयल मैंने इसलिए ऐड किया ताकि मैक्रोनीस आपस में चिपके नहीं और अच्छे से सेपरेट बॉयल हो जाए। सो आफ्टर 10 to 15 minutes मैक्रोनीस आर रेडी एंड वी विल गो टूवर्ड्स द सेकंड स्टेप दैट is chicken marination. Chicken marination के लिए one of my favorite ingredient is garlic. I don't know but I think जब भी किसी डिश के अंदर garlic या ginger ऐड होता है तो वो उस डिश को बहुत बेहतर बना देता है and it makes it so yummiest and delicious. So for my chicken marination I also added ginger garlic paste. इसके अलावा red chilies, black pepper, salt और दही. After adding all these ingredients I just mixed them और इसके बाद मैंने इसको सील किया and left it for 20 to 25 minutes ताकि वो proper flavors चिकन के अंदर आ जाए। सब्जियां जो मैं इस डिश के लिए यूज़ कर रही हैं वो है मटर, गाजर और शिमला मिर्च, जिनको मैंने फ्राई किया, नमक और काली मिर्च ऐड की और साथ ही सोया सॉस। लास्ट में मैंने तमाम चीज़ों को असेंबल कर लिया। आई ऑल्सो एडिड चीज़ इन इट फॉर मी बिकॉज मुझे चीज़ बहुत पसंद है एंड आफ्टर एडिंग चीज़ इट मेक्स द डिश इवन मोर यमीएस्ट एंड डिलीशियस, ट्रस्ट मी, बिकॉज चीज़ एक्ट एज अ गेम changer. Or finally our chicken macaronis are ready, so I'm going to enjoy my dinner and I will see you in my next day dinner menu. It's Wednesday night और मेरा दिन काफ़ी hectic था, so I decided not to cook at home. So I had chicken कढ़ाई, biryani and tandoori naan in my dinner menu, जो कि बहुत मज़े का था as you can see from the look. Hello, it's Thursday night and for my dinner menu I'm preparing a मीठा जो कि मेरा बहुत फेवरेट है और हम पाकिस्तानियों का बहुत फेवरेट है। इट्स अ गजरेला बनता है जी कैरेट से, गाजरों से, जिनको नहीं पता। इट्स अ बिट लेंथी प्रोसेस लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। गजरेला बनाने के लिए पैन के अंदर सबसे पहले मैंने ऑयल ऐड किया, उसके अंदर मैंने 5 से 6 इलायचियाँ हल्की सी फ्राई कर ली। जब उसका अरोमा आना शुरू हो जाएगा मैंने उसके अंदर जो है वो दूध ऐड किया और साथ ही शुगर ऐड कर दी और इसको पकने के लिए रख दिया। जब दूध अच्छे से उबलना शुरू हो गया तो मैंने इसके अंदर ग्रेटेड कैरेट्स ऐड कर दी और इसको मज़ीद 1.5 आवर के लिए पकने के लिए रख दिया ऑन अ मीडियम फ्लेम। लास्ट पे इस डिश को मैंने बादाम और कोकोनट पाउडर के साथ अच्छे से गार्निश किया एंड इट लुक्स सो प्रिटी। अदर देन दिस मीठा आई आल्सो हैड द चिकन मैक्रोनीस जो कि मैंने पहले के बनाए हुए थे फॉर थर्सडे डिनर। It's Friday night and for my dinner menu I'm preparing white chicken कढ़ाई। white chicken कढ़ाई बनाने के लिए first step is to prepare this batter. बाउल के अंदर मैंने दही लिया, उसके अंदर मैंने सफ़ेद मिर्च और काली पिसी हुई मिर्च ऐड करके अच्छे से मिक्स कर दिया।
ऑन द अदर साइड मैंने पैन के अंदर ऑयल डाल के चिकन को हल्का सा फ्राई किया और इसके अंदर मैंने अपना फेवरेट इंग्रेडिएंट ऐड किया जो कि था गार्लिक जिंजर पेस्ट का। अदर देन दैट आई एम आल्सो एडिंग द बैटर जो कि हमने पहले प्रिपेयर किया था, और इस डिश के अंदर मैंने नमक ऐड किया। एंड यू कैन सी इट्स वेरी इजी बिकॉज यू डोंट नीड टू ऐड अनियंस या टमाटो या फिर ग्रीन चिलीज इसके अंदर। सो इट्स अ वेरी क्विक रेसिपी। इफ़ यू डोंट हैव टाइम यू कैन गो फॉर दिस आइडिया। Hello again. It's Saturday night and I prepared this beautiful fried rice with chicken manchurian. फ्राइड राइस और चिकन मंचूरियन की रेसिपी मैंने आपसे अपनी एक पहली वीडियो में भी शेयर की है। मीठे में मैंने कुछ बेकरी आइटम्स बाय किए थे। आई हैव दिस स्मॉल कप केक्स और इसके साथ डिफरेंट वैरायटी ऑफ मीठा जो कि बहुत मज़े के थे। संडे वाले दिन आई आल्सो हैड द सेम मेन्यू क्योंकि मैंने काफ़ी बल्क में बनाए हुए थे और मेरे से वो ख़त्म नहीं हुए सैटरडे को। सो या दैट्स अ होल वीक ऑफ ईटिंग। आई होप you like it and enjoyed this video. See you next vlog. Take care.